तो गाइस कैसे हो आप सब। और आज हम करने वाले हैं नॉर्मल गेम क्लास स्क्वाड में, क्योंकि कितना दिन हो चुका था मैंने क्लास स्क्वाड रैंक नहीं खेला। कल मैं बहुत रैंक करूँगा, उससे भी दूसरा दिन में हाइड एंड सीक बनूंगा। ऐसे ही मैं आगे बढ़ते रहूँ तो सब्सक्राइब कर दो गाइज। भाई एनिमी भी इधर ही है, भागो भागो। वेलकम हो गया। कोई मत बोलना मेरे बैकग्राउंड पे गाइज। सॉरी गाइज, बैकग्राउंड आवाज आ रहा है गाइज, इसलिए अब हम क्या करें गाइज। इधर एनिमी था ना एक, इजली नहीं निकलता M500 से। एनिमी मरता ही नहीं, जितना मारू मरता ही नहीं गाइज, ऐसा है। ऊपर एनिमी, अब तो वो मेरा ही है भाई। दो एनिमी है। मर भाई, पीछे से कौन आते हैं भाई? पीछे से आ जाओ, कोई तो आ जाओ गाइज। ऊपर एक एनिमी था भाई, किल चोरी है भाई। मैंने डाउन किया और इसने रिवाइव होने दिया और फिर इसने मारा गाइज। मैं ऊपर बार कर रहा हूँ क्योंकि ये मोबाइल है और मैं बच्चा भी हूँ, मुझे बहुत कुछ नहीं आता। मैंने जितना आता था उतना तो कर ही रहा हूँ गाइज। यही है, इसलिए गाइज प्लीज़ सपोर्ट मी, सब्सक्राइब करो गाइज। क्या करूँ तो गाइज, इधर एनिमी नहीं है, इधर एनिमी भाई। दे जाती का हेडशॉट, किसे मारा भाई? बंदर। मैं तो जिंदगी में भी ये सब बंदर मारा हूँ, पर मैं भाई क्या बोलूँ। अगर ये लोग मेरे हेडशॉट हेरते ना तो इन लोगों ने मुझे चांस दिया, पर उतना भी नहीं दिया ना, लैग ही नहीं हुआ भाई। क्या कर रहे हो? उसे मारो ना गाइज। क्या ये हैकर है गाइज? वो एनिमी हेल्थ कितना था भाई? मरता ही नहीं भाई। दुओ 20। चलो, इसने कितने किल निकाल लिए? इसका नाम भाई 6 किल, मतलब इसने अभी 3 किल कर लिया है ना भाई। इसने थॉमसन लिया है ना। अब देखा इसके बाद मेरा थॉमसन का गेम प्ले गाइज, मैं इससे भी अच्छा चलाता हूँ थॉमसन। तो गाइज नीचे कमेंट में लिखना अब मैं कौन सा वीडियो बना सकता हूँ और कंटेंट क्या होना चाहिए गाइज। में इसके बाद आपका ही आप लोग जो बोलोगी मैं वही, मेरा पिंग 99 था क्या? मुझे ऐसा ही लगा। मैं वही कंटेंट पर वीडियो बनाऊंगा गाइज। अगर रिएक्शन हो तो रिएक्शन ही गाइज। मुझे रिएक्शन करना तो नहीं आता, फिर भी आई विल ट्राई माई बेस्ट गाइज। मेरी मम्मी बुला रही है, इसलिए मैं अभी के लिए रिकॉर्डिंग पॉज गाइज। मुझे नहीं बुला रही थी,
मेरी सिस्टर को ये एनिमी का है गाइज, एनिमी नहीं है भाई। उधर एनिमी मैंने देख लिया, मुझे लगता है वो एनिमी है। आ जाओ, रोटेशन मारते हैं इधर से। ठीक है गाइज। ओ भाई नहीं नहीं भाई, सब मार दिया, स्टार्ट भी हो गया इनका। भाई एनिमी कहाँ है? मैंने एक को तो देख लिया, इधर से एक मार रहा है। भाई साहब कौन है ये लोग? भाई कहाँ से मारा? भाई साहब एक ही से मार, भाई ऐसा ही मारते हैं ये लोग। थत देखा थॉमसन गाइज, मैंने पहले इसको मारा नहीं था और इसने मुझे मार दिया। इस बार तो मैं भीतरी ही मारूंगा गाइस, कुछ भी हो जाए। अगर मुझको अपनी जान भी देना पड़े ये भैया के लिए, मैं कुछ भी कर सकता हूँ गाइस। और अब मैं क्या करूँ? मैं 1 मिनट के लिए नहीं बोलूँगा, ठीक है? कुछ तो नहीं होगा ना गाइस। एनिमी तो उधर से आ रहे हैं, इधर एनिमी नहीं है भाई। एनिमी भाई आ जाओ भाई, गाइस आ जाओ, मेरे दोस्त हो तुम, आ जाओ हमारे पास थॉमसन ही है, आ जाओ गाइस। भाई आ जाओ ना, कहाँ चल बसा ये तो भाई, कोई तो आ जा। बेहतर लेकर ये लोग कितना चालू हो रहे हैं भाई साहब, आ जाओ ना। इसे अब बेहतर कमाल दिखाना ही पड़ेगा भाई। क्या सोच के रहा है अपने आप को इन लोगों ने? भाई क्या सोच के रहा है? ये तो मर गई। नहीं मरी, बख्तर से मर गई। बख्तर बेहतर गन बहुत ओपी है, इसके पास M4A1 और ये मर गया बेहतर से। इसी ने मुझे मारा था ना। अब रुक चिमकांदी, मैं सब का बदला लूँगा चुन के। वो भी ये ओवर हो रहा है गाइस, ये 1 2 अब ठीक है। इधर प्रॉब्लम हो रहा है गाइस, इसलिए 1 मिनट रुको। इधर ऐसे इधर हो रही नहीं है। तो अभी तक तो सब ठीक ही है। उधर एनिमी, आजा भाई आजा, क्लोज रेंज पे आजा। तो और मर, अच्छा तो नहीं लगे, फिर भी मर गया। उस वक्त तो पिट्टा में जा रहा था। एक कवच बना लेता हूँ भाई, कितना रिपेयर की थी देखो ना भाई साहब। तो लूट रहा था ना, लूल कितना कम था, सिर्फ 4। भाई मर भाई, मैंने तो मारना ही नहीं पाया। 1 मिनट रुको गाइज, 1 मिनट में फिर से क्या हुआ ये? मेरा आवाज़ अटक कर आ रहा है गाइस, तो माफ़ करना, इसमें मेरी कोई गलती तो नहीं है। मैं क्या कर सकता हूँ ना इसमें तो। भाई इधर एनिमी, मर तू तो, इसने मुझे मारा था ना उस वक्त डबल भीतर से, तू तो मर गया। हाँ यही था, 5 ब्लू वाल, इसके पास ब्लू वाल ज़्यादा नहीं था। इधर एनिमी, मैंने देख लिया इसको, मर तू मर। इसने भी अच्छा तो मारा गाइस।
मारना पड़ेगा इसको। 2 मुंडा वो भी डबल लेकर के था यार ये तो। एक आए उधर निकला वो भाई, क्या मारती है आजकल की लोंडी भाई साहब। मज़ा आ गया, मज़ा आ गया। वाह गाइस, तो आज के लिए इतना ही। अब नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे गाइस, बाय बाय।